हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग। आई होप आप सब ठीक हो यार। और फ्रेंड्स, आज मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा स्कॉच रैकेट की जो मैंने लिया है निविया का ब्लैक हॉर्न स्कॉच रैकेट। फ्रेंड्स, इसकी जो मार्केट प्राइस है वो है 2260 रुपये, और जो मैंने लिया है वो मेरे को पड़ा 1600 रुपीज़ का फ्रेंड्स। और मैंने लिया है अमेजोन से, सो उसमें 33% ऑफ था, तो मैंने वहाँ से परचेज़ करा है इसको। मैं ये नहीं कह रहा कि आप अमेजोन से परचेज़ करो, आप कहीं से भी ले लो। अगर आपको इससे सस्ता मिलता है तो आप बाहर से ले लीजिए, बट अगर आप अमेजोन से लेंगे तो आपको सस्ता पड़ेगा मार्केट प्राइस से, अगर आप कंपेयर करते हैं तो। और अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हो सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। ये है सब्सक्राइब का बटन, इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करो, उसको तोड़ दो यार। और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, उससे होगा ये जब भी मैं अपनी वीडियोस फ्यूचर में अपलोड करूंगा डायरेक्टली आप पे उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। It's caught in the crossfire. It's caught in the cross. सो फ्रेंड्स, ये है निविया ब्लैक हॉर्न स्कॉच रैकेट। ये जो कवर है इसको मेरे को साथ में फ्री मिला है, ब्लैक हॉर्न ग्रेफाइट एल्यूमिनियम। और चलिए अब इसको अनबॉक्स करते हैं। इसको रखते हैं साइड में से कवर को। और फ्रेंड्स, ये है आपका रैकेट। यहाँ पे इसके ब्रांडिंग दी गई है, यहाँ पे इसका नाम है ब्लैक हॉर्न। और अगर हम इसकी तरफ बढ़ते हैं इसके, तो ये देखिए जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है इसमें निविया ब्लैक हॉर्न स्कॉच रैकेट, आइटम कोड एमआरपी देख रहे हैं जैसे कि अब ये 2360 है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था मैंने अमेजोन से लिया है, सो आप इसको वहाँ से लेंगे तो आपको लेस में मिलेगा। और जिसका इंपोर्ट डेट है वो 5/2018 है, यानी कि मई में 2018 में इंपोर्ट किया गया है। और जो उसका वेट है ये 170 ग्राम है फ्रेंड्स, ज़्यादा हैवी वेट नहीं है, ये बहुत लाइट वेट है। और जो उसकी लेंथ है वो 70 सेंटीमीटर है। और काफ़ी अच्छी इसमें इन्होंने जो है डिज़ाइनिंग करी हुई है कलर्स की, ब्लैक और ऑरेंज में। ये देखिए, यहाँ पे भी इसकी निविया की ब्रांडिंग दी गई है। और जो इसकी स्ट्रिंग वायर जो है, इसकी जो क्वालिटी है ये भी काफ़ी अच्छी है फ्रेंड्स। ये देखिए, तो फ्रेंड्स चलिए आप देखते हैं जो इसकी ग्रिप है वो काफ़ी अच्छी लग रही है। अब इसको इस पर पन्नी चढ़ी हुई है, तो अभी उतार के देखते हैं इसकी ग्रिप कैसी है। सो फ्रेंड्स, जो इसकी ग्रिपिंग है काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सॉफ्ट ग्रिप है इसकी। और ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी है फ्रेंड्स इसकी। और ये देखिए जिसके साइड्स में इसका जो एरिया है काफ़ी अच्छा दिया हुआ है इन्होंने। सो इतने प्राइस में जो है बहुत ही अच्छा मिल रहा है आपको, अच्छी क्वालिटी का मिल रहा है। सो अगर आप ये लेना चाहते हैं ना तो बिल्कुल परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रैकेट है ये। सो फ्रेंड, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी, और अगर अच्छी लगी है सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करो। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग माई वीडियो।